विष्णु लाचार हो गए, कहें कि अब तो ये मुनि हमको नहीं छोड़ेगा। उस समय विष्णु जी एक कसाई का रूप धारण कर लिए और गैया को काट दिए। गैया जब कट गई तो बाछा रूप बने शंकर भी वहां से कसाई के डर से भाग चले। अब विष्णु जी को चिंता हुई कि तीनों लोक की जग जननी आज शक्ति जगदम्बा पार्वती जी, इनकी लाश छोड़कर मैं कैसे जाऊं। विष्णु जी उस गैया को टुकड़े टुकड़े कर दिए और एक घड़ा में उसे भर करके अपने सिर पर रखे और लेकर चल दिए। जिधर को जाते हैं उधर एक ही आवाज आती है, हे विष्णु तू कसाई। विष्णु जी घबरा गए, कोई सुनेगा क्या कहेगा कि मैं कसाई हूं। विष्णु जी उस घड़ा को लेकर के ब्रह्मा के पास पहुंचे। ब्रह्मा के यहां उस घड़ा को रख दिए और वहां से चले गए। तो दोस्तों आगे कहानी तो बहुत लंबी है, लेकिन एक छोटे रूप में बता रहा हूं। अब आगे जो इस कहानी को अगले वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों अगर यह मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए तथा मेरी स्पॉन्सर आईडी 46192 से जुड़कर आप भी ऐसी कहानियां बनाइए और इंटरनेट से पैसा कमाइए। यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिए और इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भविष्य में आने वाली सभी वीडियो आपको मिलती रहें। तो दोस्तों यहीं से मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। अगले वीडियो में फिर मिलूंगा। धन्यवाद।